आज ज़रा मीठा सोडा को मेरे बताए हुए तरीके से इस्तेमाल करें और फिर कमाल देखें। आज की ये हमारी रेमेडी बेसिकली मीठा सोडा के बेस्ट से बेस्ट वे में इस्तेमाल से रिलेटेड है कि वो कौन-सा तरीका है जिसके ज़रिए हम मीठा सोडा से 100% रिज़ल्ट ले सकें। मीठा सोडा हम अपने खानों में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर हम इसे अपनी रेमेडीज़ में यूज़ कर लें तो फिर क्या ही बात है। ये हमारी स्किन को चमका देगा, हमारी स्किन से जो पुरानी से पुरानी जमी हुई मैल है उसको उतार फेंकेगा, हर किस्म की टैनिंग को रिमूव कर देगा और हमारी स्किन मिनटों में ही चमकने लगेगी। हमारी आज की ये छोटी सी रेमेडी है जिसे आपने फुल वॉच करना है और खास तौर पर आपने इसको अप्लाई करने का तरीका तो जरूर जानना है कि इसको अप्लाई कैसे करना है। तो इससे बेस्ट रिजल्ट लेने के लिए हमने लिया है एलोवेरा जेल, बिल्कुल फ्रेश एलोवेरा लेके और उसका जेल एक्सट्रैक्ट कर लिया है और इसके साथ ही हमने इसमें शामिल किया है 1 चम्मच बेसन। जी हाँ, ये दोनों चीजें भी हमारी स्किन को वाइटन अप ब्राइटन अप करने के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जाती हैं और इनके रिजल्ट भी हमेशा 100% ही मिलते हैं। और नेक्स्ट हमने यहाँ पे 1 चम्मच के बराबर इसमें दही शामिल कर दिया है। ये भी हमारी स्किन को चमकाने के लिए इस्तेमाल होता है क्योंकि इसके अंदर मौजूद है लैक्टिक एसिड जो कि हमारी स्किन को व्हाइटन अप और ब्राइटन अप बनाने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। तो यहाँ पे आधा चम्मच मैंने मीठा सोडा का शामिल कर दिया है क्योंकि आज का हमारा हीरो इंग्रेडिएंट है मीठा सोडा और इसी के हम इफेक्ट देखेंगे कि किस तरह से ये हमारी स्किन को मिनटों में चमकाने वाला है। तो तमाम चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स अप कर लेना है। हल्का-फुल्का सा रिएक्शन होगा, थोड़ी-सी झाग बनेगी और उसके बाद अब हम इसके अंदर शामिल कर रहे हैं हाइड्रोजन पेरोक्साइड। जी हाँ, ये रेमेडी हमारे हाथों और पैरों के लिए है, हम इसको फेस पे अप्लाई नहीं कर रहे क्योंकि बहुत से लोगों के फेस पर मीठा सोडा थोड़ी बहुत एलर्जी कर देता है, तो यहाँ पे हम इसके अंदर हाइड्रोजन पेरोक्साइड के भी फ्यू ड्रॉप्स शामिल कर देते हैं। हाइड्रोजन पेरोक्साइड पेडिक्योर और मैनिक्योर का एक बहुत अहम इंग्रेडिएंट है क्योंकि ये हमारी स्किन से मैल कुचैल को उतारने के लिए और हमारी स्किन को साफ करने के लिए, कलर को फेयर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो अभी भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि बहुत अहम है इसकी एप्लीकेशन, वो ज़रूर देखिएगा कि हमने इसको अप्लाई कैसे करना है क्योंकि सारे रिजल्ट इसकी एप्लीकेशन से आने वाले हैं। तो आपने इस जो मिक्सचर बनाया हुआ है उसकी अच्छी खासी क्वांटिटी लेके अपने हाथों और पैरों पे लगा लेनी है और उसके बाद अपने हाथों और पैरों का हल्के हाथों मसाज स्टार्ट कर देना है। जी हाँ, ये मसाज आप 3 से 5 मिनट तक इसको दे सकते हैं और इसको मसाज करने के बाद फिर आपने नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है, आपकी स्किन चमक उठेगी।